भाई पहले ये रील देख फिर फनी कमेंट्स पढ़ेंगे। वो बड़ा वाला मत लो, छोटा वाला ले लो, तुम्हारी बचत में। अब तो पूरा दुकान लेके जाऊंगा। नहीं मैं थोड़ी आएगा। चिकला रे। शुरू करते हैं बिना किसी बकचोदी। भाई मेरे पैसे वापस कब देगा? RBI, चिल्ड्रन बैंक ऑफ इंडिया। ये तो धोती खोल रहा है। प्लॉट ट्विस्ट, चेक बाउंस हो गया। ओवर एक्टिंग का चौदह।